तो आप ये देख सकते हैं वेस्टिंग हाउस का स्प्लिट एसी है, 2 टन का स्प्लिट एसी है। आप इसमें देखिए, मैं काफ़ी डिटेल में, काफ़ी डीप में मैं बताऊंगा इसमें कि रीज़न क्या है। पहले मैं आपको नज़दीक से दिखा दूं। ये टॉप कवर में आप देख सकते हैं पूरा पानी जमा हुआ है और यहाँ से वाटर ड्रॉपिंग हो रहा है और इसमें से साउंड भी आ रहा है। ध्यान से सुनिए साउंड को। अब ये किस चीज़ का साउंड है, और ये वाटर जो है ना, ऊपर देखिए कैसे मॉइस्चर बना हुआ है, कितना ज़्यादा पानी जमा है। थोड़ा मैं और नज़दीक से दिखाऊंगा, उससे पहले मैं दिखा दूं आपको कि नीचे भी देखिए पानी पूरा जमा हुआ है। ये वाटर ड्रॉपिंग हुआ है बरसात की बूंद की तरह। मैं पहले भी बताया हूँ इसके बारे में, बरसात की बूंद की तरह, लेकिन थोड़ा सा मैं दिखाऊँ आपको नज़दीक से। यहाँ पर देखिए ये, और साउंड भी आ रहा है। मैं इसको फिक्स करने से पहले मैं आपको यहाँ पर दिखाऊँ अच्छे से कि वाटर जो है ना, देखिए आधे में वाटर जमा हुआ है। अब ये वाटर क्यों जमता है, इसके लिए आपको, जैसे गिलास में पानी, ठंडा पानी डालते हैं या फिर बर्फ़ डालते हैं तो ऊपर गिलास के ऊपर पानी जम जाता है ना, उसी तरह से अभी मैं टॉप कवर खोल के अगर दिखाऊं तो इसमें बर्फ़ जमा होगा। ये टॉप कवर के पीछे बर्फ़ जमा हुआ है। मैं अंदाज से कह रहा हूँ कि बर्फ़ जमा होना चाहिए। ये जो साउंड आ रहा है ना, मैं साउंड भी आपको बता दूँ ये साउंड क्यों आ रहा है। ये जो ब्लोअर इसका चल रहा है ना, इसका जो ब्लोअर चल रहा है, थोड़ा मैं हाईलाइट कर दूँ। इसका जो ब्लोअर चल रहा है वो बर्फ़ में टच हो रहा है, जो बर्फ़ जमा हुआ ना, क्योंकि इसका जो मैं आपको डिटेल्स में बता दूं, जो इसका वाटर ट्रे होता है, वाटर ट्रे में भी बर्फ़ जमा हुआ है। इसके वजह से, यानी कि वाटर ट्रे में अगर बर्फ़ जमा हुआ है, मतलब कि ये एसी काफ़ी लॉन्ग टाइम से चल रहा है, जिसके वजह से इसके ट्रे में भी बर्फ़ जमा हुआ है और इसके कूलिंग कॉइल पे भी बर्फ़ जमा हुआ है। इसके वजह से वो ब्लोअर टच हो रहा है बर्फ़ में और इसकी वजह से साउंड आ रहा है। तो चलिए इसे हम खोल करके देखते हैं क्या कि सच में बर्फ़ जमा हुआ है या फिर क्या प्रॉब्लम है। तो इसके लिए टॉप कवर को खोलने के लिए यहाँ पे साइड पर फिंगर, यहाँ पर देखिए ग्रैब बना होता है। ये फिंगर ग्रैब से ऐसे दोनों साइड में एक ग्रैब बना होता है। इस तरह से फिंगर लगाएंगे, एक हाथ यहाँ लगाएंगे, ऐसे करके उठाएंगे, लेकिन ध्यान में रखिए नहीं खुल रहा है। क्यों नहीं खुल रहा है? ऐसे करके ग्रैब बना करके देखिए, ऐसे करके धक्का मारते हैं तो ये बाहर निकल जाता है टॉप कवर। अब ये नहीं खुल रहा है, क्यों? क्योंकि बर्फ़ से ही चिपक गया है ये फ्रंट, इसलिए नहीं खुल रहा है। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एसी को बंद करना पड़ेगा हमें। एसी बंद करेंगे और बर्फ़ पिघलने तक का इंतज़ार करेंगे। अब देखिए दूसरी साइड में मैं दिखाऊँ, इधर भी ग्रिल बना होता है। ये देखिए यहाँ पर भी फिंगर ग्रिप बना हुआ है, यहाँ से ऐसे करके, ये देखिए, ये ध्यान से देखिए, ये देखिए थोड़ा उठ रहा है लेकिन खुल नहीं रहा है। क्यों? क्योंकि बर्फ़ से दोनों चिपक गया है, कूलिंग कॉइल और ये दोनों बर्फ़ से चिपक गया है, इसकी वजह से ये नहीं खुल रहा है। तो इसे हम एसी को बंद करते हैं और बर्फ़ को पिघलाते हैं थोड़ा, उसके बाद हम इसे देखते हैं कि इसमें क्या रीज़न है। इससे पहले मैं बताया हूँ कि अगर इस तरह से वाटर ड्रॉपिंग हो रहा है बरसात की बूंद की तरह, कूलिंग कॉइल पे आइस आ रहा है, तो इसके लिए आपको क्या चेक करना चाहिए। इसके लिए आपको हो सकता है कि ब्लोअर सही से ना चल रहा हो अपनी स्पीड पर, या फिर कूलिंग कॉइल गंदा हो, डस्टी हो, या फिर गैस कम होता है, या फिर एयर फिल्टर गंदा होता है पूरा। इन्हीं कुछ रीज़न में से एक रीज़न होता है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम होता है। और ये जो साउंड आ रहा है, ये साउंड फिक्स हो जाएगा जब बर्फ़ पिघल जाएगा, तो साउंड नहीं आएगा। ये बर्फ़ में टकरा करके ये साउंड आ रहा है। तो चलिए मैं इसी को बंद करते हैं, उसके बाद आगे का प्रोसेस हम करते हैं। तो चलिए हमें एसी को बंद कर देते हैं अभी। ये हमने एसी बंद कर दिया। अभी देखते हैं कि बंद होने के बाद क्या प्रोसेस होता है, थोड़ा सा वेट करते हैं। अब
अब ये देखते हैं कि क्या ये पानी यहाँ से जो फ्रंट में है लाइव बिल्कुल हम देखेंगे कि क्या इसमें क्या चेंजेस आता है और ये फ्रंट कवर कब खुलता है और जो सामने पानी की बूंदें हैं ये किस तरह से ये साफ होता है, क्लियर होता है। अब इसमें एक चीज़ मैं बताऊं कि इसमें एक नहीं, इसमें कई प्रॉब्लम हैं। जैसे कि इसका आउटलेट जो पाइप है ना ड्रेन का, वो भी ब्लॉक है, कूलिंग कॉइल भी गंदा है, गैस भी इसमें कम है। ये सब रीज़न है इसमें। अब देखिए बंद होने के बाद भी ये साउंड आ रहा है। क्यों आ रहा है? क्योंकि इसमें जो आइस है ना बहुत ज़्यादा इकट्ठा हुआ पड़ा है। क्योंकि ये जो फ्रंट कवर है ये कवर नहीं खुल रहा है, मतलब कि बर्फ़ से चिपका हुआ है। ये काफ़ी लॉन्ग टाइम से एसी चल रहा था जिसके वजह से ये प्रॉब्लम हुआ है। अब इसको आइस को पिघलने में हो सकता है काफ़ी लंबा टाइम लग जाए क्योंकि बहुत ज़्यादा आइस इसमें जमा हुआ है। तो इतना तो हम वेट कर नहीं सकते, तो इसको हम कोशिश करेंगे कि अभी ड्राई मोड पे हम इसको चलाएंगे, एसी को हीट मोड पे चलाएंगे। लेकिन हीट मोड पे चलाना अभी थोड़ा दिक्कत हो सकता है क्योंकि इसमें आइस पूरा जमा हुआ है, इसके पाइप में भी आइस जमा होगा आउटडोर में, इसलिए थोड़ा सा वेट करके थोड़ा सा आइस कम हो जाए तब हम इसको ड्राई मोड पे चलाएंगे। देखिए इतने ये जल्दी नहीं पिघलने वाला है, इसके लिए कुछ ना कुछ करना, हीट इसको देना ही पड़ेगा। नीचे देखिए ये इतनी जल्दी ख़त्म नहीं होने वाला है, एसी को हीट पर चलाना ही पड़ेगा तभी ये जल्दी से पिघलेगा। तो पहले हम ड्राई मोड पे करते हैं। ये हमने चलाया और ये हमने कर दिया ये हीट मोड। टेम्परेचर अप कर देते हैं ताकि जल्दी स्टार्ट हो जाए। तो हीट मोड में थोड़ा सा 2 मिनट का टाइम लेता है ऑन होने में, क्योंकि 4 वे रिवर्सिंग वाल्व ऑन होता है तब एसी ऑन होता है। तो हम हीट मोड पे चला रहे हैं। हीट मोड पर चलते ही तुरंत बर्फ़ ख़त्म हो जाएगा क्योंकि कूलिंग कॉइल के ऊपर बर्फ़ जमा हुआ है, सेंसर के ऊपर भी बर्फ़ जमा होगा। तो हीट मोड पर भी चालू स्टार्ट होने में थोड़ा सा टाइम ले सकता है। मैं वीडियो लंबा नहीं करता हूँ, पॉज करता हूँ वीडियो को, फिर आगे का प्रोसेस में दिखाता हूँ। तो यहाँ पर अब देखिए हीट मोड पर हमने ऑन कर दिया है। हीट मोड पर ऑन करते ये सारे जितने भी बर्फ़ है ना, बर्फ़ पिघल कर गिरने लगे हैं। देखिए अगर मैं नॉर्मल इसको इंतज़ार करता कि बर्फ़ कब गलेगा तो ये बर्फ़ गलने में 1-2 दिन लग जाता, मतलब काफ़ी लंबा टाइम लग जाता। अभी देखिए हमने हीट मोड पर ऑन कर दिया है, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। हीट मोड पर ऑन करते ही पूरा बर्फ़ गल करके गिर रहा है नीचे। अभी बर्फ़ गल करके गिर जाएगा तब ये कवर खुलेगा। देखिए ध्यान से, देखिए पानी कैसे टपक रहा है सब, ये देखिए। और एक चीज़ मैं बताऊं, देखिए अभी साउंड कम हो गया। क्यों? क्योंकि वहाँ पे जो टच हो रहा था ब्लोअर बर्फ़ के ऊपर, वो बर्फ़ अभी कट के निकल चुका है, पिघल गया है वो बर्फ़, इसलिए अभी साउंड नहीं आ रहा है।
अभी आउटडोर के भी पास हम चल करके चेक करेंगे कि आउटडोर में क्या प्रॉब्लम है, गैस कम है क्या, तो उसे हम बाद में चल के देखेंगे। अभी आउटडोर पे हम जा नहीं सकते क्योंकि डोर क्लोज है, सिर्फ इंडोर में ही हम वीडियो अभी शूट कर सकते हैं। तो आउटडोर में बस क्या कुछ भी नहीं है, बस अगर उसमें गैस कम होगा तो सीधा हम गैस इसमें टॉपअप करेंगे बस, और कुछ भी नहीं। R410 का सिस्टम है, इसमें 110 PSI 120 PSI के राउंड में हम इस पर प्रेशर दे देंगे, ये काम हो जाएगा इसका फिनिश। बस इंडोर में समझना है कि क्या क्या प्रॉब्लम होता है। अभी देखिए पूरा बर्फ़ गल करके निकल रहा है। तो वीडियो को हम काफ़ी लंबा नहीं करेंगे, थोड़ा सा वीडियो हम पॉज करते हैं, फॉरवर्ड करते हैं वीडियो। जब ये पिघल जाता है उसके बाद मैं खोल के दिखाता हूँ। अभी एक बार चेक करते हैं, नहीं ये देखिए खुल गया। अभी ये देखिए मैं आपको बताया था ना, ये देखिए कितना बर्फ़ जमा हुआ है। मैं आपको बताया था कि ये बर्फ़ जम करके चिपका हुआ है। अब ये बर्फ़ गलने में काफ़ी टाइम लगेगा। फ़िल्टर तो फ़िलहाल इसका साफ़ है, फ़िल्टर देखिए, फ़िल्टर दिख रहा है थोड़ा सा, फ़िल्टर साफ़ है, फ़िल्टर में कोई दिक्कत नहीं है। बस जो भी है इसमें गैस कम है, गैस कम होने की वजह से ये ऐसा हुआ है। अभी देखिए ये बर्फ़ जमा हुआ ना, इसके वजह से ये टॉप कवर जो है ये चिपका हुआ था और इसके ऊपर पानी, इसके ऊपर मॉइस्चर जैसे आ रहा था पानी। अब इसको बर्फ़ को ये गलने में, ये देखिए काफ़ी लॉन्ग टाइम से एसी चला है, जिस तरह से ये बर्फ़ जमा हुआ है। देख सकते हैं कितना ख़तरनाक बर्फ़ जमा हुआ है इसमें। तो चलिए वीडियो लंबा नहीं करते हैं, और ये पिघल पिघल के गिर रहा है बर्फ़, तो थोड़ा टाइम लग सकता है। तो यहाँ पे क्योंकि देखिए अब कितना ज़्यादा बर्फ़ जमा हुआ है, इसमें PCB में भी बर्फ़ गया होगा, तो इसको टच करना थोड़ा डेंजरस हो सकता है, इसमें करंट भी आ सकता है। तो चलिए हम वीडियो को अभी बंद करते हैं थोड़ा, उसके बाद वीडियो को फिर से स्टार्ट करते हैं, फॉरवर्ड करते हैं। तो अभी ये हीट मोड पर ऑन हो गया है ना। अब ये जल्दी जल्दी करके पिघलेगा ये आइस, क्योंकि अभी हीट मोड पर हमने ऑन कर दिया है। तो बिल्कुल मैं जो भी इसमें कर रहा हूँ बिल्कुल लाइव में आपको दिखा रहा हूँ कि इसमें क्या प्रॉब्लम आता है, क्या रीज़न होता है, इसे कैसे सॉल्व कर सकते हैं। बिल्कुल कंप्लीट एक एक करके मैं लाइव में दिखाऊंगा। तो अभी बर्फ़ ये पिघल रहा है, हीट मोड पर ऑन हो चुका है, लेकिन हीट मोड ये हीट एयर देगा कहाँ से जब इतना बर्फ़ जमा हुआ है इसमें। लेकिन हीट मोड पर ऑन हो चुका है, क्योंकि अभी देखिए बिल्कुल पानी टपक रहा है, ये बर्फ़ जो है ना पिघल रहा है। तो ये बर्फ़ पिघलने में काफ़ी थोड़ा टाइम लग सकता है, तो कोई बात नहीं। लेकिन जो भी वीडियो है, जो भी इसे में एक एक जो क्लिप्स चल रहा है ना, काफ़ी इम्पोर्टेंट है, इसको ध्यान में रखिए, इसलिए बिल्कुल भी स्किप मत करिए। एक एक क्लिप जो है काफ़ी इम्पोर्टेंट है। ये बर्फ़ कैसे पिघलता है, कैसे गिरता है नीचे, कैसे वाटर ड्रॉपिंग होता है, बिल्कुल मैं लाइव में दिखा रहा हूँ आपको, क्योंकि मेरे पास टाइम ही टाइम है और आपके लिए जानना ज़रूरी भी होता है। इस तरह से कोई दिखाता नहीं है कि किस तरह से पानी टपकता है कूलिंग कॉइल से। अच्छा, इससे पहले मैं कई वीडियो बना रखा हूँ जिसमें मैं बताया हूँ कि गैस कम होता है, कूलिंग कॉइल के ऊपर आइस आता है और वही आइस पानी बन करके पिघलता है। तो बिल्कुल अभी तक मैं बताया था, आज तक मैं किसी भी वीडियो में इस तरह से लाइव में दिखाया नहीं हूँ कि वाटर ड्रॉपिंग कैसे होता है। जो कूलिंग कॉइल के ऊपर गैस कम होता है तो कूलिंग कॉइल में आइस जमता है और वही आइस पानी बन करके पिघलता है, तो बरसात की तरह वाटर ड्रॉपिंग होता है। मैं बताया हूँ ना कि बरसात की तरह वाटर ड्रॉपिंग होता है, तो बिल्कुल देख लीजिए लाइव आज, यही है बरसात की बूंद की तरह वाटर ड्रॉपिंग होना।
अगर ये वाटर ड्रेन अगर ब्लॉक होता तब वाटर ड्रॉपिंग होता, तब या तो यहाँ से या तो उस साइड से वाटर ड्रॉपिंग होता। लेकिन जब गैस कम होता है और कूलिंग कॉइल के ऊपर आइस आता है, या तो ब्लोअर की स्पीड कम होती है, या तो कूलिंग कॉइल गंदा होता है, या तो एयर फिल्टर गंदा होता है, तब कूलिंग कॉइल के ऊपर जो आइस आता है ना, तब भी इसी तरह से वाटर ड्रॉपिंग होता है। तो वाटर ड्रॉपिंग और किस तरह से होता है अभी देख लीजिए, बिल्कुल आपके आंखों के सामने चल रहा है ये वाटर ड्रॉपिंग जो हो रहा है। इसी तरह से वाटर ड्रॉपिंग होता है। कभी भी पहचान ले आप कि बरसात के बूंद की तरह यहाँ से लेकर के वहाँ तक, अब आज देख भी लिए आप कि यहाँ से लेकर के वहाँ तक वाटर ड्रॉपिंग कैसे होता है। इससे पहले सिर्फ मैं निशान दिखाया था इस तरह का ना, लेकिन आज बिल्कुल लाइव में दिखा रहा हूँ वाटर ड्रॉपिंग होते हुए, जिससे आपको एक अच्छे से एक आइडिया लग जाएगा आपको कि कभी भी आपके सामने इस तरह से वाटर ड्रॉपिंग का जो नीचे में निशान दिखाता हूँ ना, इस तरह से अगर इस तरह से निशान दिख रहा है तो समझ जाइए कि यही रीज़न होगा। अब इसमें देखिए इसका फ़िल्टर जो है, एयर फ़िल्टर साफ़ दिख रहा है। कूलिंग कॉइल भी साफ़ ही होगा, जब एयर फ़िल्टर साफ़ है तो कूलिंग कॉइल भी साफ़ होगा। इसका जो ब्लोअर की स्पीड है ये भी सही है, ब्लोअर की स्पीड भी सही इसमें एयर दे रहा है। मतलब कि इसमें 100 टू 100% इसमें यही रीज़न हो सकता है कि इसमें गैस कम है ना, गैस कम है, जिसकी वजह से कूलिंग कॉइल के ऊपर आइस आया है और वही आइस वाटर ड्रॉपिंग हो रहा है, आइस पिघल करके नीचे गिर रहा है। तो अगर आप चाहें तो इसमें ये क्लिप जो चल रहा है वाटर ड्रॉपिंग का, इसको हम लंबा नहीं करते हैं और वीडियो को मैं क्लोज कर देता हूँ अभी। फिर मैं ये आइस पिघल जाता है, उसके बाद वीडियो को आगे मैं प्ले करता हूँ। फिर भी आप देखना चाहते हैं तो ऐसे ही चालू रहेगा, आप देखते रहिए वीडियो को। और जो लोग स्किप करके आगे बढ़ना चाहते हैं स्किप करके आगे बढ़ जाएं, क्योंकि वीडियो ऐसे ही चल रहा है। क्योंकि जो नए टेक्नीशियन है ना, वो इसमें कुछ ना कुछ फाइंड कर रहे होंगे। जिनके पास से दिमाग होता है वो कुछ ना कुछ तो सर्च करते ही रहते हैं। अब यही एरिया एक है जो कूलिंग कॉइल है, नीचे ब्लोअर चल रहा है, ब्लोअर का वेंटिलेशन है ये। तो इसमें ही फाइंड करेंगे कि ये आइस कहाँ जमा हुआ है, बीच में पट्टी क्या है, नीचे खाली जगह वेंट क्या है। तो जिनके पास दिमाग होगा सोच रहे होंगे, तो सोच रहे होंगे कि यहाँ पर जो सेंसर कहाँ पे होगा और ये बर्फ़ जमा हुआ है ये कब पिघलेगा और इसके नीचे क्या होगा, और ये वो जो वाटर ड्रॉपिंग हो रहा है वो कहाँ गिर रहा है। तो ये भी मैं दिखा दूँ कि नीचे फर्श पे गिर रहा है वाटर ड्रॉपिंग होके। देखिए मैं इस समय सीढ़ी पे खड़ा हूँ, है ना, और ये वाटर ड्रॉपिंग होके नीचे गिर रहा है। और बाकी इसमें कुछ खास दिखाने वाला नहीं। हाँ, ये चीज़ है जो लोग नए हैं उनके लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट है। जो ये एरिया दिख रहा है ना, ये इस तरह का एरिया, यहाँ पर जो है ये जो ड्रेन होता है, वाटर ड्रेन जहाँ पे पानी इकट्ठा होता है ना, वो ये एरिया है। सफ़ेद पट्टी के नीचे ड्रेन है, क्योंकि देखिए वी बना हुआ है ना, इस तरह से वी बना हुआ है। ये ऊपर चला गया और ये नीचे चला गया अंदर की साइड में, तो ये वी बना हुआ है, यही है वाटर ड्रेन। ठीक है, इसी में वाटर ड्रेन होता है। तो इसमें काफ़ी लंबा वेट मैं किया, जिससे ये फ़िल्टर के ऊपर का तो आइस पिघल गया, लेकिन अभी भी फ़िल्टर है ना, देखिए ये फ़िल्टर अभी भी चिपका हुआ है, इसमें बर्फ़ के साथ में चिपक गया है। तो ये अभी इम्पॉसिबल है इसको निकालना। तो हम वीडियो को अभी बंद करते हैं, फिर इसके बाद जब फिर से वीडियो आगे बढ़ाएंगे हम दूसरे वीडियो में, क्योंकि अभी हम बंद करते हैं और यहाँ से हम निकलते हैं, दूसरा काम देखते हैं, क्योंकि इसमें काफ़ी लंबा टाइम लगेगा इसको पिघलने में। तो इसको छोड़ देते हैं पिघलने के लिए, इसे बंद करके, और एसी को नहीं चलाएंगे। पूरा पिघल जाएगा, उसके बाद हम इसमें आकर के चेक करेंगे, इसका गैस चेक करेंगे, आउटडोर में जाएंगे, गैस चेक करेंगे, कूलिंग कॉइल को चेक करेंगे, और जब पूरा बर्फ़ पिघल जाता है तो इसके फ़िल्टर को, इसके ब्लोअर को हम चेक करेंगे, उसकी स्पीड चेक करेंगे। तो चलिए वीडियो को अभी बंद करते हैं, हम नेक्स्ट वीडियो में ये पार्ट 1 होगा, दूसरा पार्ट हम दूसरे वीडियो में बनाएंगे।
तो अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। लास्ट में बताना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लें, ताकि हमारे आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल पाए और वीडियो को देख पाए सबसे पहले। तो आज के लिए बस इतना ही था। अगले वीडियो फिर जल्दी मिलता है एक नए टॉपिक के साथ।